हेलो फ्रेंड्स, संदीप आगर में ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि बाइक्स का होंडा शाइन बाइक्स का जो बीम होता है, जो हेडलाइट होता है, उसका फोकस या उसका बीम को किस प्रकार एडजस्ट करना है। उसका वर्टिकल एम जो होता है उसे हम किस प्रकार एडजस्ट करते हैं, यानी कि जो हमारा लाइट पड़ता है उस लाइट को आप किस प्रकार से एडजस्ट कर सकते हैं, ये हम आपको बताएंगे। इसके साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि यदि आपकी बाइक्स के जो ब्रेक शूज़ होते हैं, जो आपके पीछे वाले टायर्स के और आगे वाले टायर्स के जो ब्रेक शू होते हैं, उन्हें आपको परिवर्तन करना है। इसका पता हमें किस प्रकार लगेगा, इसका बारे में हम आपको बताएंगे। तो आइए देखते हैं। तो देखिए, ये हमारा जो बाइक है, इस बाइक में आपको जो बीम एडजस्टमेंट करना है, यदि बीम एडजस्टमेंट करना है, यदि इसका फोकस जो है या रोड के ऊपर जा रहा हो, रोड पर अगर नहीं आ रहा है या सामने ठीक नहीं आ रहा है, ज़्यादा ऊंचा जा रहा है, तो आप इसे एडजस्ट करने के लिए इसके नीचे यहाँ पर एक ये बोल्ट दिया होता है। इस बोल्ट को आप स्पिनर या इस प्लायर की सहायता से इसे हम खोल सकते हैं। तो इसे ढीला करने के बाद आप इसे हाथ से थोड़ा और खोल लीजिए। इसे पूरा खोलने की हमें आवश्यकता नहीं पड़ती है। इसके बाद आप ये जो आपकी हेडलाइट असेंबली है, इसे आगे पीछे घुमा करके आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए, इसका जो स्क्रू होगा ये भी इसके साथ साथ पीछे या आगे हो सकता है। तो आप यहाँ से इस स्क्रू को पकड़ के इस बीम को आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो अभी हम इसे, ये बहुत ज़्यादा ऊंचा जाता था सड़क पर, इसीलिए हम इसे नीचे कर देते हैं। नीचे करने के बाद आप इसे वापस से एक बार टाइट कर लीजिए। इसे हम लोग वापस से टाइट कर लेते हैं। इसे अच्छी तरह से आप टाइट कर दें, ठीक है। तो ये इस प्रकार से जब आप इसे टाइट कर देंगे तो ये बीम जो है आपका, ये इस प्रकार से हम बीम जो है ये एडजस्ट हो जाता है। इसे आपको रेंच की सहायता से या स्पिनर की सहायता से सही तरह से ये आप इसे टाइट कर सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों हम आपको बताते हैं, अभी हमने सीखा कि बीम किस प्रकार एडजस्ट किया जाता है होंडा शाइन बाइक का। अब देखिए, इसी वीडियो में आपको बताते हैं कि ये जो ड्रम टाइप के ब्रेक्स होते हैं, ये ड्रम टाइप का ब्रेक से फ्रंट ब्रेक है, ये फ्रंट टायर का ब्रेक है। इसके अंदर ब्रेक शूज़ होते हैं। तो वो किस प्रकार हम पता लगाएं कि ब्रेक शूज़ जो हैं वो आपके अभी और वर्किंग कंडीशन में हैं या वह पूरी तरीके से घिस चुके हैं, उन्हें चेंज करना है कि नहीं, ये हम कैसे बताएं। तो देखिए, आप जैसे ये आपका जो ब्रेक असेंबली होती है, इस ब्रेक असेंबली में देखेंगे आप यहाँ पर इस वाले भाग के साथ ये जो है एक चिप टाइप की निकली होती है, एक पत्ती निकली होती है जिस पर एक एरो बना होता है। यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ आपको एक एरो नज़र आएगा, तो ये जो एरो नज़र आ रहा है, इस एरो के जस्ट सामने आप देखेंगे यहाँ एक ये जो दूसरा एरो नज़र आ रहा होगा, ये जो मेरी उंगली के सामने है ये। तो जब हम ब्रेक दबाते हैं, जैसे अभी हम ब्रेक अप्लाई करें, तो यदि ये वाला एरो इस एरो के सामने आ जाता है तो यह दर्शाता है कि हमारा ब्रेक शू जो है वो घिस चुका है, इसे बदलना है। लेकिन इस बाइक में जैसा कि भी आप देख रहे हैं कि ये एरो और इस दो एरो, डॉट वाला टायर के एरो और ये ब्रेक के एरो, दोनों में काफ़ी गैप है। इसका मतलब है इसके अंदर जो ब्रेक शूज़ हैं वो अभी वर्किंग कंडीशंस में हैं, उन्हें बदलने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद देखिए, जैसे ये आपका रियर टायर जो है, पीछे वाला टायर जो है, इस पीछे वाले टायर में भी सेम उसी प्रकार का अरेंजमेंट दिया हुआ है। यहाँ पीछे वाले टायर में भी एक एरो दिया हुआ है ब्रेक के साथ, ये ब्रेक का असेंबली है। इसके साथ यहाँ पे पीछे वाले टायर में ये भी ड्रम ब्रेक्स हैं, इसमें भी देखिए आप यहाँ पर एक डॉट बना हुआ है। तो जब हम ब्रेक को अप्लाई करेंगे, जैसे ही हम ब्रेक को दबाएंगे तो वैसे ही आप देखेंगे कि यदि ये वाला तीर जो है, इस तीर में मूवमेंट होती है, इस तीर में मूवमेंट होती है, और ये दोनों एरो जो हैं, ये दोनों एरो अगर एक दूसरे के साथ आ जाते हैं सामने, तो इसका मतलब है हमें इसके भी ब्रेक शू बदलना है। लेकिन इस बाइक में दोनों जो हैं वो सीधे में नहीं आ रहे हैं, इसका मतलब है कि हमारी जो असेंबली है, ब्रेक शूज़ हैं, वो सही है, ठीक है। कि बीम का एडजस्टमेंट किस प्रकार किया जाता है और
ब्रेक्स के शूज़ की जांच किस प्रकार की जाती है। ठीक है। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप हमें इसे लाइक करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।